इस विशाल प्रतिमा ने हजारों लोगों को मार डाला है। इसे नाइफ एंजल कहा जाता है। इंग्लैंड में 8 मीटर ऊंची खड़ी यह प्रतिमा 100,000 चाकुओं से बनी है, जो हिंसक अपराधों में उपयोग किए गए थे। ये प्रतिमा 2018 में कलाकार एल्फी ब्रैडली द्वारा बनाई गई थी, जिन्होंने इन चाकुओं को यूके के 43 पुलिस स्टेशनों से इकट्ठा किया था। चाकू एंजेल को चाकू हिंसा के पीड़ितों का सम्मान करने और इन अपराधों के विनाशकारी प्रभाव के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए बनाया गया था। त्रासदी और आशा का प्रतीक, चाकू एंजेल हमें हिंसा में खोए जीवन की याद दिलाता है।